आए थे यहाँ पे त्रिलोकपुर, तो आप सभी के लिए हमारी तरफ से एक छोटा सा शॉर्ट ट्रिप। आएँ और माता जी का आशीर्वाद लें। बाकी जय भोलेनाथ। दर्शक दीर्घा में चुन्नू साथ चलो बस तो करने दे कम से कम। यूं अलवा सा भी लाई यहाँ बैठ के तो नाना प्रकार के